ये मोहनजोदड़ो के खंडरात नहीं हैं। ये लाहौर की बर्ड मार्केट है जो दाता साहब के सामने वाक़यात थी, जो अब इस दुनिया में नहीं रही। यहाँ के तमाम बर्ड्स परिंदे सुना है कि इसी मलबे तले दफन हो गए हैं। गवर्नमेंट ने क्रेन्स और बुलडोज़र वगैरह जब चलाए हैं ना, तो उनकी समाधियाँ, उनकी कब्रें यहाँ बन गई हैं। और चीख चीख कर पुकारते होंगे कि कब्ज़ा माफिया हम तो नहीं थे, हम तो नहीं मनशियात फ़रोश करते थे, हम तो नहीं यहाँ कब्ज़ा करके बैठे हुए थे। एक दफ़ा बुलडोज़र लाने से पहले हमारे पिंजरे खोल देते तो आज हम इसी आज़ाद फ़िज़ाओं में घूम रहे होते और कम से कम दुआ दे रहे होते कि हमारा ख्याल किया है।